मौसम चेंज हो रहा है, हमारे जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं उनको होते खांसी, कोल्ड, कफ बहुत ज़्यादा हो जाता है। हम लेडीज़ लोग हो जाती है टेंशन में, तो पास में कोई मेडिसिन तो कई बार होती भी नहीं है। तो इसके लिए क्या करें? आपको बार-बार डॉक्टर के जाने की ज़रूरत नहीं है। तो हमें करना क्या है? हमें लेना है 1 चम्मच अजवाइन, 6 से 7 ले लेंगे लहसुन की कलियाँ। उसको हम डालेंगे तवे के ऊपर, अच्छे से करेंगे गरम। उसको एक पोटली बनाएँ, बच्चों की चेस्ट पे सिकाई करें, खासकर दूसरा प्रयोग पैरों के नीचे सिकाई करें। जैसे आप सिकाई करोगे, आप देखोगे कि धीरे-धीरे जो आपके बच्चों के ना अंदर रेशा भी बनी हुई थी, जो कोल्ड कॉफ़ी था, ईज़िली वो चले जाता है। ये करके ज़रूर देखें, तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। बार-बार डॉक्टर के भागने की ज़रूरत नहीं है। तो ज़्यादा बच्चों को मेडिसिन देने की भी ज़रूरत नहीं है। ऐसे टिप्स के लिए फॉलो ज़रूर करें।